नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनमोल। आप देख रहे हो रिफअप गुरुकुल। अब आज का जो टॉपिक है वो है ह्युंडई का रिडक्शन गियर का नॉइस। आजकल की ऑलमोस्ट ह्युंडई की मोस्ट ऑफ द गाड़ियों में रिडक्शन गियर का नॉइस आते रहता है। ये यूट्यूब पे तो उतना मेरे ख्याल से पॉपुलर नहीं है, लेकिन जो रिफर्ब में काम करता है या फिर जो गाड़ियाँ रिपेयर करते रहता है उनको पता है कि ह्युंडई के कॉलम्स में आवाज़ आती है जो कि रिडक्शन गियर की रहती है। होता क्या है कि गाड़ी का जो रिडक्शन गियर है उसमें 3 कंपोनेंट रहते हैं, एक वार्म शाफ्ट और एक गियर और एक रहता है अपना बियरिंग्स। तो होता क्या है कि जनरली बियरिंग में प्ले आ जाता है या फिर वार्म शाफ्ट जो है थोड़ी सी ये हो जाती है, थीन हो जाती है, तो उसमें ग्रीस भर के भी काम हो जाता है। और अगर गियर ही कट गया तो उस केस में, सबसे मेजर केस में, जो है आपको कॉलम ही चेंज करना पड़ता है। अब मोस्ट ऑफ द गाड़ियाँ वारंटी में क्लेम हो जाती है, लेकिन जो वारंटी के बाहर है उसके लिए रिफअप कॉलम अरेंज करना बहुत बड़ा टास्क हो जाता है। तो अभी आप सुनने वाले हो उस रिडक्शन गियर की नॉइज़ जो कि छर्रे बजते एक साथ उस टाइप की आती है। ऑन रोड वीडियो टेस्टिंग चेक, ऑटोमेटिक गियर, कॉलम नॉइस ऑन प्लेन रोड। ऑन रफ रोड, कॉलम नॉइस, नो एम आर लाइट ऑन क्लस्टर। ले साइड में ले गाड़ी, साइड में ले, ब्रेक मारना है, इधर ले। चेक व्हीकल ब्रेक, ब्रेक ले, ब्रेक वर्किंग ओके। रिवर्स गियर ले, रिवर्स कैमरा वर्किंग, रिवर्स गियर वर्किंग। व्हीकल ऑल पैरामीटर चेक, व्हीकल हैज़ कॉलम नॉइस। अब ये जो गाड़ी में है इसमें वार्म शाफ्ट नहीं डालनी पड़ी और इसमें ग्रीसिंग करवाना पड़ा, तो उसके बाद जो है इसका नॉइज़ जो है पूरा बंद हो गया। अब वार्म शाफ्ट की मैं आपको फ़ोटो दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके से दिखती है वार्म शाफ्ट, और उसके ऊपर जो है उसका स्पेशल ग्रीस आता है। जेन्युइन कंपनी का जेन्युइन ग्रीस लगाएंगे तो जल्दी अच्छे से अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा, अदरवाइज़ आपको वो रिज़ल्ट नहीं मिल पाएगा। आपको फिर से कॉलम खोलना पड़ेगा, फिर से रिवर्क करना पड़ सकता है। तो मेरा रिकमेंडेशन यही है कि आप ओरिजिनल जेन्युइन क्वालिटी का ग्रीस यूज़ करें, और वार्म शाफ्ट जो है उसकी बेयरिंग का प्ले चेक कर लीजिए और वार्म शाफ्ट को देख लीजिए। जनरली एक बार ही वार्म शाफ्ट चेंज करने के बाद आवाज़ बंद हो जाता है, बट किसी किसी केस में गियर भी कटने के कारण जो है वो इशू आता है। अब जो है इस गाड़ी का रिडक्शन गियर रिपेयर हो चुका है, इसमें नई वार्म शाफ्ट लगी है और इसमें ग्रीस डल गया है। इसके बाद इसकी आवाज़ सुनिए आप, पूरा साइलेंट हो गया स्टीयरिंग। मेनली जो इसकी आवाज़ आती है वो है गट्टू वाले रोड, या फिर थोड़े जो, मतलब ऐसे रोड है जो प्लेन तो है बट थोड़ा थोड़ा जो है माइनर माइनर उसमें अप एंड डाउन है, तो उसमें जो है इसकी आवाज़ थोड़ी ज़्यादा आती है, और रफ रोड पे तो बहुत ज़्यादा आती है। व्हीकल ऑन रोड टेस्टिंग चेक, चेक ऑन रफ रोड। ले स्टार्ट कर। No noise on rough road. No noise on rough road. Check steering returning check. Steering returning okay. Steering alignment check. Steering alignment okay. Check vehicle brake. Brake working okay. No MIL light on cluster. Check vehicle reverse gear. Reverse camera working. Reverse gear working okay. Vehicle all parameter check. Vehicle has no issue. Vehicle okay. तो कुछ इस तरीके से जो है हमने इस गाड़ी के स्टीयरिंग कॉलम को रिपेयर किया,
नई वाली पॉम शाफ्ट डाली और इसमें नया वाला ग्रीस डाल के जो है गाड़ी के कॉलम की आवाज़ बंद कर दी। तो आप भी ऐसा ट्राई कर सकते हो, आपके नज़दीकी वर्कशॉप पे या फिर डीलरशिप में विज़िट कीजिए। और मिलते हैं हम किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। बाय।